अस्सलामु अलैकुम अदनान व्लॉगर 786, आज हाजिर हुआ एक नई वीडियो के साथ। जैसे कि आप जानते हैं, सामने आपको बादल नज़र आ रहे हैं और आज का मौसम ही कुछ सर्द है। बारिश का बताया गया कि आज या कल बारिश होगी, इसी वजह से मैं आपको आगाह कर रहा हूं कि आज का मौसम बहुत सर्द है। और जैसे आप जान रहे हैं, सामने मेरा दोस्त आया हुआ है शुजाबाद से, कुछ आपको इससे बात कराते हैं। कैसे हैं भाई? भाई ठीक हूँ। ठीक है, कब आए हैं आप शुजाबाद से? भाई मैं तो कल सुबह आया हूँ। एक मिनट, मैं ना कल था इधर ट्यूबवेल पर, तो अभी से मैं लेकर जा रहा हूँ अपने ट्यूबवेल पर दिखाने के हमारा ट्यूबवेल पर क्या है, कौन से जानवर हैं। तो आप मिलते हैं शायद भाई से। अरे वाला बता सईद यार, आज तक ना मैं गन्ने खवेंदा पिया, ठीक है? वाह यार वाह, ये सर्दी गन्ने खाण दे चस भाई होस यार। सवेल दा टाइम है तक वीएपी अपने जानवर ही दिखे ना। सारे लोग दे दे बैठे, प्यार प्यारे लोग हैं, ऐसा इन्हें कुछ गन्ने दे ताजा ताजा खुशबू सुंगवा रहे सुन। ए ना तक मैं सर्दी दे मौसम है, एक मतलब सवेले सवेले जेरे गन्ना खावे ना ते खावण तो मजा ही, सेहत की तो अच्छी गाल है, मजा ही कुछ होर होंदे। दे जुलदे ट्यूबवेल दे दूध चने है, उन बाद दूध चलो बाद बर्तन रख के मैंने गन्ने खाने बाद दूध चेसो भी। यार सवेल तो मौसम किवें लगे शायद भाई? खुशखबर है, अल्लाह तो करम है, आज बादल बड़े खड़े हैं अल्लाह सही ना। तुसा एक एक गाल में दसो कि तुसा सवेले शुजे बाद रांदे वे शहर दा मौसम होंदे ते आज सवेले तुस देहात चाहे वे ਉਹ ਦੇ ਇਹ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ, ਕੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ? ਤੇ ਉਹਨੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਖੁੱਲਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦੇ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦੇ ਸਰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇਤਨੀ ਸਰਦੀ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਦੀ। ਇੱਟਾ ਵਾਲ ਖੁੱਲਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਵਹਿੰਦੀ ਬਈ ਚਾਸੇ ਦਿਹਾਤ ਦੀ ਬਈ ਚਾਸੇ, ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਲੋਕ ਵਸਦੇ ਹਨ। ਹਾਂ ਇੱਟਾ ਸਾ ਕੋ ਬਹੁ ਸਕੂਨ ਮਿਲਤਾ, ਦਿੱਲੀ ਇਤਮਿਨਾਨ ਥਿੰਦੇ। ਇੱਕ ਵੀ ਆ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਛੋਂਦੇ ਵੇ ਉੱਥਾਂ ਬਿਜਲੀ ਗੈਸ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਥਿੰਦੇ ਜਾਂ ਦਿਹਾਤ ਦੇਖੋ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਯਾਦ ਹੀ ਥਿੰਦੀ ਹੈ ਗੈਸ, ਉੱਥਾਂ ਮਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਰੋਟੀ ਪਕਾਉਣ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮਸਲਾ ਥੀ ਹੁੰਦੇ। ਦੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਦਿਹਾਤ ਦਾ ਆਪਣੀ ਲੱਕੜੀ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਜਮਾ ਲੱਕੜੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਰੁਕਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਥੋਕੋਂ ਟਿਊਬਵੈਲ ਦੇ ਘਿਨ ਵੇ ਸੋ ਅਗਾਂ ਗੰਨੇ ਹੀ ਖਾਸ ਹਾਂ। ਸਾਹਿਦ ਭਾਈ ਠੀਕ ਹੈ? ਤੁਰ ਮੈਂ ਆਸਾਂ ਤੁਰ ਟੁਰ ਟੁਰ ਸਾਹਿਦ ਭਾਈ, ਅਸਾਂ ਟਿਊਬਵੈਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਟਿਊਬਵੈਲ ਇੰਨੇ ਦਰਦਾ ਪਏ ਅਤੇ ਬਰਤਨ ਰੱਖੇ ਨੇ ਅਸਾਂ, ਅਤੇ ਵੱਲ ਜੁਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਗੰਨਾ ਖਾਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸਾਹਿਦ ਭਾਈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਟਿਊਬਵੈਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ, ਸਾਹਮਣੇ ਕੰਮ ਹੀ ਥਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਦੁੱਧ ਦਾ ਬਰਤਨ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਫੋਸ਼ਾਂ ਚਾਹੀ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਸੱਟਣ ਵੇਂਦਾ ਪਿਆ, ਜਲਦੀ ਸੱਟ ਗਿਆ ਜਲਦੀ ਆ। ਇਹ ਦੇਖਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੋ ਚਿੰਨ੍ਹ ਅੱਗਾਂ ਗੰਨੇ ਖਾਣ ਜੁਲਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਉੱਥੋਂ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹ ਦੇਖੋ ਸਾਰੇ ਫੋਸ਼ਾਂ ਸੱਟ ਕੇ ਹੁਣ ਵੇਂਦੇ ਪੈਣ, ਸਕੂਲ ਕਹਿਣ ਗਿਆ ਕਿਉਂ? ਇਹ ਦੇਖ ਸਕੂਲ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਤੇਰੀ? ਦੂਸਰੀ ਐਡੀ ਤੇ ਦੇਖੋ, ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕਸ਼ ਲੋਕ ਹੈ ਸਾਰੇ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਔਰ ਹੱਕ ਹਲਾਲ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ। ਬਈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ ਗੰਨੇ ਕਿਵੇਂ ਮਿੱਠੇ ਹੋਣ, ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਿੱਥਾਂ ਖਾਧਾ ਸੀ ਯਾਦ ਹੈਗਾ? ਕਿਤਨਾ ਮਜ਼ਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਜਿੱਥਾਂ ਬੈਠੇ ਥਾ, ਯਾਦ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਗੱਪਾਂ ਲਾਇਆ? ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਸਭ ਭੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਯਾਦਗਾਰ ਵੀ ਹਨ। ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੈ? ਜੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਗਾਇਜ ਅਸਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਗੰਨੇ ਖਾਵਣ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਮਾਨ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਏ, ਅਸਾਂ ਗੰਨੇ ਖਾਸੋ, ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਿਲ ਹੈ ਆਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗੰਨੇ ਖਾਓ, ਥਾਕੋ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਨਾਜ਼ਰ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦੇਣੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਸਰ ਸਬਜ਼ ਇਲਾਕਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ ਪਾਸ ਸਾਰਾ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸੀ, ਬਾਦਲ ਹੀ ਬਣੇ ਹੋਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਗੰਨਾ ਖਾਣਾ। ਦੇਖੋ ਗਾਇਜ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਭਰਾ, ਮਿੱਠੜੇ ਭਰਾ, ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਗੰਨੇ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਪਟੇਂਦੇ ਪੈਣ। ਦੇ ਦੇਖੋ ਦਿਹਾਤ 'ਚ ਇਵੇਂ ਕੰਮ ਥਿੰਦੇ, ਮਿਹਨਤ ਕਸ਼ ਲੋਕ ਹੋਣੇ ਸਾਡੇ। ਇਹ ਸਹੀ ਤੇਰੇ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਬੰਨਣ ਆਇਆ ਸਵੇਲ ਟਾਈਮ, ਮੈਂ ਕਿ ਯਾਰ ਕੋ ਗੰਨਾ ਖਵਾਵਾਂ ਤੇ ਸਵੇਰ ਦਾ ਮੌਸਮ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾ ਖੈਰ ਦੇਵੇ।
क्यों नहीं क्यों नहीं, एक पकड़ो जिम्मे आसो उन्हें करे सुन। देखो कि मैं खुशगवार इलाका सारे अल्लाह सही देहात देहात अदनी एक नेमत है। किसान इतना सारे मौक किते कितनी मेहनत करें देन किसान किसान ही काम माने लगा सारे मेहनत कश लोग देहात च होने शहर च क्या है हर सब्जी वगैरह खाण पीण की शायद तो देहात वेंदी है। देहात ही सारा असल मकसद है। देखो अदनान भाई किवें काम करते पे। अदनान भाई ये दसो तुदा तेरा गन्ने तुदा पटेंदे तो कि पता चलता है मिठा गन्ना उसी असल ये होंगे जो ठठा या गन्ना होंगे ना वो फिक्का होंगे जरा खड़े अच्छा। मतलब है वो ज्यादा मिठा होंगे ठान वजह को ये ताकत तले चले जाते ये वजह होंगे सही सही। असल के को पता क्या नहीं होंगे अच्छा मेरे को ये दसो के इतु से जो लोग हैं और मतलब अपनी एक मेहनत करण किते क्या करें देन अपनी मेहनत को एक रंग लाने किते कितनी मेहनत करें देन केरे केरे वक्त तो काम करें देन। मैं तो दसा इतना दे लोग बहुत मेहनत करें देन रात दिन एक कर देन लेकिन जदन वो अपनी फसल देन उन्हें को उतना कीमत नहीं मिलती मेहनत नहीं मिलती। आवाम पहले ही उन्होंने हुकूमत वाले ना रेट कम कर देना किसान को उतनी वो फैसिलिटीज नहीं मिलती जितना वो चाहता है। सही असल वजह ये है मेहनत दो करे न देखो सामने कितना है खेत हर शराब भी पे बिल्कुल सही गाल किते बाग है देखो आजकल महंगाई तो दो रे इमरान खान साहब को शर्म आनी चाहिए कि सारे मेहनत कश लोग हैं उन्हें वास्ते कुछ करें महंगाई है जब हम कमी करें दे सारे किसान बिरा परेशान ना थी मैं क्या मिठड़ा है ना गन्ना मिठा नहीं मिठड़ा हां असन जिते वे अपने ट्यूबवेल दे आए होते हैं सारे खेत हैं सामने देखो ये बागात हैं तो सईद भाई इंजॉय की है आखे ने हर एतवार हूँ मैं रोज़ाना हर एतवार आसा क्योंकि इतों का मौसम देहात का खुशगवार। सईद भाई दसो क्या था किमें मौसम लगे देहात भिरा दनार भाई मेरे को दस है सारे कितने मेहनत की है मेरे को मीठा मीठा गन्ना खवाया ने ए तो यार एक ए ए मेहनत नहीं मैं यार अपने यार वास्ते जान ही हाजिर कर सकता एक ही गाल है देखो सारे देहात में लोग मेहनत करे ना दे अल्लाह सही देहात को बन नेमत अता की देहात देहात हर नेमत है उन्हें अल्लाह सही पूरी दुनिया को एक नेमत अता की इंसान अपने किते कोशिश हर इंसान अपने किते कोशिश करे तो मेहनत का फल मीठा होने इतन भाई। ओके गाइस हम फिर एक नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे चलते हैं एक नई उमंग के साथ दुआओं में याद रखना आपका भाई अदनान और साईद।